الحمد لله الذي فضل شهر رمضان وفرض صيامه على أهل الإسلام والإيمان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا يملأ الميزان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب كل شيء ومليكه وهو المعبود المستعان اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أهل العلم والإرفان أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ستيج پر تشریف فرما علماء کرام واجب الاحترام بزرگوں ملت اسلامی کے نوجوان ساتھیوں آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا میرا موضوع آو قرآن کے حامل و عامل بنے معزز سامعین قرآن رب العالمین کا کلام ہے جو اشرف الکتب ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اشرف الانبیاء والرسل میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اشرف الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام کے واسطے سے اشرف الارض مکے میں اشرف الشہور رمضان کے مہینے میں اشرف اللیالی لیلۃ القدر میں اشرف الساعات اس کی مبارک گھڑیوں میں نازل فرمایا اور قرآن بہت عظیم کتاب ہے کئی جگہ خود قرآن اپنی عظمت کا ثبوت دیتے ہوئے یہ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ کتنا عظیم ہے چنانچہ ارشاد ہے بل ہو قرآن مجید فی لوح محفوظ بلکہ یہ قرآن بڑی شان والا ہے لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے اللہ نے اس کتاب کے تعلق سے ارشاد فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے وہ پست ہو کر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ غور فکر کریں جی ہاں معزز سامعین اس کتاب سے اقوام کی تقدیریں جو ہے جڑی ہوئی ہیں چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی اس کتاب یعنی قرآن کے ذریعے
कुछ लोगों को बुलंदी अता फरमाएगा और कुछ लोगों को अल्लाह उसके सबब पस्ती में गिराएगा। मुअज़्ज़ज़ सामईन, हमें अगर मुसलमान बनकर जिंदगी गुजारनी है तो कुरान को हमारी जिंदगी का हिस्सा बनाना बेहद जरूरी है। शायर कहता है, गर्मी तू खाही मुसलमान जीस्तन, नीस्त मुमकिन जुज्बा कुरान जीस्तन। अगर तुम मुसलमान की जिंदगी गुजारना चाहते हो तो कुरान करीम को जिंदगी का हिस्सा बनाए बगैर ये बिल्कुल नामुमकिन है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, कुरान हुवा कलामुल्लाह अल मुअज़्ज़िज़, के कुरान अल्लाह का वो कलाम है जो अपनी जात में मौजजा है। अंबिया को अल्लाह ने कई सारे मौजजे अता फरमाए और उनके साथ साथ वो मौजजे खत्म हो गए, लेकिन ता कयामत तक बाकी रहने वाला अकेला मौजजा कुरान है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, और कुरान हर लिहाज से मौजजा है, जुबानी एतबार से भी मौजजा है। चुनांचे अल्लाह सुबहाना हो ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, قُلْ لَوْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ। ये जो कुरान का चैलेंज है, शुरू जमाने से लेकर आज तक है और आज से लेकर कयामत तक रहेगा, और अल्लाह ने बता दिया इसका मिसल तुम ला नहीं सकते, चाहे के तुम किसी को भी अपना मुआविन बना लो। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, कुरान हमारी किताब होना हमारे लिए काबिले फख्र है। कुरान अल मुनज़्ज़ल अला सय्यिदिना मुहम्मद बिवासितति जिब्रील, कुरान को अल्लाह सुबहाना हो ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर नाजिल फरमाया है। कुरान किसकी किताब है? कुरान अल्लाह की किताब है। तंजीलुम मिन रब्बिल आलमीन, कुरान किसके लिए नाजिल हुई है? कुरान तमाम इंसानों के लिए नाजिल की गई किताब है। चुनांचे अल्लाह सुबहाना हु तआला कुरान में फरमाते हैं, इन हादल कुराना यहदी लिल्लती ही अक्वम, यकीनन ये कुरान बिल्कुल सीधे राह की तालीम देता है, हिदायत देता है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, जहां कुरान मुत्तकीन के लिए हिदायत है, वहीं कुरान तमाम इंसानों के लिए राह हिदायत है। चुनांचे हर गम का मदावा है कुरान, ईमान की हलावत है कुरान, जहनों को जिला देती है कुरान की तिलावत। मुअज़्ज़ज़ सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक व इब्नु अब्दिक नासियती बियदिक मादिन फी हुक्मक अदलुन फी कदाउक अस्अलुक बिकुल्लि इस्मिन हुवा लक समैत बिही नफ्सक औ अंज़ल्तहु अला أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرته في علم الغيب عندك। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी है, वो ये है, أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري, ऐ अल्लाह कुरान को मेरे दिल की बहार बना दे और मेरे सीने का नूर बना दे, और जो मेरा हुज्न है, मेरा गम है, उसका मदावा बना दे, जो भी तकलीफ है, परेशानी है, उसको दूर करने का जरिया बना दे। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, हमें चाहिए कि हम कुरान को दिल से लगाएं, कुरान को पढ़ें और कुरान की तालीम हम दें और कुरान के मुताबिक जिंदगी हम गुजारें। मुअज़्ज़ज़ सामईन, कुरान सहीफों में लिखा गया हुआ लिखी गई हुई किताब है। चुनांचे आप देखेंगे मजहबी जो किताबें हैं सिर्फ और सिर्फ सहीफों में महफूज हैं, लेकिन कुरान की यह खासियत है, वहां मजहब किताबों में, यहां कुरान सीनों में। दुनिया में आज लाखों हुफाज किराम हैं जो कुरान को शुरू से लेकर आखिर तक अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज किए हुए हैं। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, कुरान एक ऐसी किताब है जिसकी तिलावत से आदमी को सवाब मिलता है। चुनांचे अल मुताअब्बदु बितिलावती, जिसकी तिलावत करना इबादत है।
कुरान को समझकर पढ़ना बेहद जरूरी है और इसकी दावत कुरान कई जगह हमें देता है, लेकिन इसका माना हरगिज ये नहीं है कि महज तिलावत से कुछ भी नहीं मिलेगा। यकीनन आप कुर्बान जाएं कि आप सिर्फ महज तिलावत भी करेंगे, अल्लाह सुबहानहु तआला हर एक हर्फ की बदौलत आपको 10-10 नेकियां इनायत फरमाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। एक लम्हे के लिए आप सोचें, एक शख्स जो अरबी नहीं जानता, एक वो शख्स जो हदीसुल इस्लाम है जिसको अरबी नहीं आती और अरबी के हरूफ का तलफ्फुज बड़ी मुश्किल से उससे अदा हो पाता है, वो अरबी कायदा सीखता है, आलिम के पास जाता है, हाफिज जी के पास जाता है, मेहनत करता है, उसके बाद कुरान की तिलावत करता है। ये सारी मेहनत वो क्यों कर रहा है? इसलिए कर रहा है कि उसको पूरा यकीन है कि कुरान अल्लाह का कलाम है, उसको पूरी अकीदतमंदी है कुरान से, और ये पूरा उसको यकीन है कि अल्लाह सुबहाना हो ताला हर एक हर्फ के बदले 10-10 नेकियां उसको अता करेंगे। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल माहिरु बिल कुरआन मा सफरतिल किरामिल बररा। कुरान का माहिर यानी जो कुरान का इल्म हासिल करे, उसमें बसीरत हासिल करे और उस पर अमल करके अपनी जिंदगी को सवारे, वो मुआज़्ज़ज़ व मुकर्रम फरिश्तों के साथ होगा। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी यक़्रउल कुरआना व यतताअतउ फीही व हुवा अलैहि शाक़ुन लहू अजरान। और वो शख्स जो कुरान को अटक अटक कर बड़ी मुश्किल से पढ़ता है, उसके लिए दोहरा अजर है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, कुरान तवातुर के साथ हम तक पहुंचा है, इस चीज की भी जो है हमें याद दहानी कर लेनी जरूरी है कि कुरान हर रिवायतन और दिरायतन दोनों तरीके से आप लें कि कुरान अल्हम्दुलिल्लाह महफूज है। अल्लाह सुबहानहु तआला ने इरशाद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। इस कुरान के नाजिल करने वाले भी हम ही हैं और इसकी जिम्मेदारी भी हमारे जिम्मे है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, हमारे असलाफ को जब हम देखते हैं तो ये कहे बगैर नहीं रह सकते, मुंह ज़बानी कुरान पढ़ते थे, पहले बच्चे भी कितने बूढ़े होते थे। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, जहां हमें कुरान की तिलावत करनी है वहीं हमें कुरान को हिफ्ज भी करना है। जितनी आयात हमारे सीने में होंगी उतने ही इल्म वाले हम होंगे, ये मैं नहीं कह रहा हूं बल्कि अल्लाह सुबहान तआला कुरान में फरमा रहे हैं। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, कुरान करीम रुश्द व हिदायत का सर चश्मा है, कुरान करीम इल्म मारिफत का खजीना है, कुरान करीम जिस्मानी और रूहानी तमाम बीमारियों की शिफाए कामिला है। कुरान करीम याद रखें, इंसान की रफ़त व बुलंदी और इज्जत व हुकूमत दुनिया व आखिरत की सारी सआदतों का सिर्फ सिर्फ अकेला जामिन है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, कुरान की तालीम देना, कुरान की तिलावत करना दुनिया की तमाम तर दौलतों से जो है बहुत ही अफजल है। उकमा बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, हम अहले सुफा बैठे हुए थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कमरे मुबारक से जो है निकलकर बाहर आए और फरमाया, तुम में कौन नहीं चाहता कि वह हर रोज बुतहान और अकीक वादी के पास जाए और वहां से दो बड़े कोहान वाली ऊंटियां ले आए बगैर किसी गुनाह के इर्तिकाब के और बगैर किसी रिश्तेदारी के तोड़े। सहाबा ने कहा, हम में का हर एक तो ये जरूर चाहेगा। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफला यगतु अहदुकुम इलल मस्जिद फयुअल्लिमु औ यकरउ आयतैन मिन किताबिल्लाह खैरुल लहू मिन नाक़तैन। तुम में का एक मस्जिद जाए, दो आयतें कुरान की सिखा दे या दो आयतें तिलावत कर ले, ये दो आयतें उसके लिए दो कोहान वाली ऊंटनियों से बहुत बेहतर हैं।
बाद में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन अगर वो तिलावत कर रहा है तीन ऊंटियों से अफजल है, अगर चार तिलावत कर रहा है चार ऊंटियों से अफजल है, और ये अदद जैसे जैसे बढ़ता जाएगा ऊंटियों की तादाद भी बढ़ती जाएगी और आयात को उन ऊंटियों पर फोकियत हासिल होगी। चुनांचे मुआज्जज सामईन, याद रखें कि दुनिया में सबसे बड़ी दौलत जो हम अपनी औलाद को दे सकते हैं वो कुरान है। चुनांचे हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अयुहिब्बु अहदकुम इदा रजा इला अहलिही अन यजद फी सलात खलीफातिन इदामिन सिमान, कि तुम्मे का कोई आदमी जब अपने घर को लौटे तो वहां घर में तीन हामिला जसीम फरबा ऊंटियां अगर पाएगा तो क्या उसको खुशी नहीं होगी, क्या वो पसंद नहीं करेगा। सहाबा ने कहा, हम्मे का हर आदमी ये पसंद करेगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन आयात जिनको तुम अपनी नमाजों में पढ़ते हो वो तीन आयात तीन हामिला जसीम फरबा ऊंटियों से ज्यादा बेहतर हैं। सुभान अल्लाह। मोहतरम सामईन, हम कई चीजों में एक दूसरे से रश्क करते हैं, हसद की हद तक भी वो रश्क पहुंच जाता है, लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तालीम दी है कि दो शख्सों के ताल्लुक से हम हसद कर सकते हैं रश्क कर सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला हसद इल्ला अला इस्नैन रजुलन आताहुल्लाहुल कुरान فَهُوَ يَقُومُ بِهِ آنَا اللَّيْلِ وَآنَا النَّهَارِ وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ مَالًا فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ آنَا اللَّيْلِ وَآنَا النَّهَارِ, کہ اللہ نے ایک شخص کو قرآن دیا وہ دن و رات اس قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے قیام میں قعود میں جو ہے وہ گزار رہا ہے, تو ایسے آدمی کے تعلق سے آپ حسد کر سکتے ہیں۔ اور ایک وہ آدمی جس کو اللہ نے مال سے نوازا ہے وہ نافرمانی میں مال جو ہے خرچ نہیں کر رہا ہے, حرام کاموں میں مال خرچ نہیں کر رہا ہے اور وہ فضول خرچی بھی نہیں کر رہا ہے بلکہ اس مال کو اللہ کے راستے میں دن و رات خرچ کرنے میں وہ مشغول ہے, تو اس کے تعلق سے بھی آدمی رشک کر سکتا ہے۔ رشک تھوڑی ہلکی چیز ہے, حدیث میں حسد کا جو لفظ آیا ہے, حسد ایک آگ ہوتی ہے جو انسان کے دل میں جل رہی ہوتی ہے, جب تک اس کو وہ چیز نہیں مل جاتی تب تک وہ بجھتی نہیں۔ چنانچہ ہمارے دل میں یہ چنگاری سلگتی رہنی چاہیے کہ ہم قرآن کو پورے طریق سے حفظ کریں, اور اگر اللہ سبحانہ وتعالی مال سے نوازے تو اللہ کے راستے میں بے دریغ ہم خرچ کریں۔ معزز سامعین, یاد رکھیں کردار کی کسوٹی قرآن ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وہ مومن جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اس کی مثال ترنج جیسی ہے جس کی خوشبو بھی عمدہ ہے اور جو مزے میں بھی جو ہے بہت ہی عمدہ ہے, اور وہ مسلمان جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا اس کی مثال کھجور کی سی ہے, خوشبو تو اس میں نہیں ہوتی لیکن مزہ تو اس کا اچھا ہوتا ہے, اور منافق وہ جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پھول کی مانند ہے جس میں خوشبو تو ہے لیکن مزہ اس کا صحیح نہیں ہے, اور وہ منافق جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا اس پھل کی مانند ہے جس کی خوشبو بھی صحیح نہیں ہے اور جس کا مزہ بھی صحیح نہیں ہے۔ دیکھیں کردار کی کسوٹی, اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کس کو قرار دیا ہے, وہ ہے قرآن۔ چنانچہ معزز سامعین, قرآن کی جہاں تلاوت ہوتی ہے وہاں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک بار قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, میرے پاس گھوڑا بدکنے لگا, میں قرآن کی تلاوت کو روکا, گھوڑا رک گیا, پھر میں نے تلاوت کی, پھر بدکنے لگا, اس طرح میں اس ڈر سے, کیونکہ گھوڑے کے پاس میرا لڑکا جو ہے لیٹا ہوا تھا, بچہ لیٹا ہوا تھا, کہیں اس کو رون نہ دے, قرآن کی تلاوت میں نے روکی اور بچے کو گود لیا۔ جب میں آسمان کی طرف دیکھتا ہوں ایک چھتری ہے جس میں چمکتے ہوئے چراغ ہیں, اور یہ سارا ماجرا انہوں نے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا سنایا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی وہ یہ کہ وہ فرشتے تھے جو تمہاری قرآن کی تلاوت سننے کے لیے آسمان سے زمین کی طرف اتر رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ معزز سامعین, قرآن جو لوگ پڑھتے ہیں اور قرآن کی جو مجلسیں ہوتی ہیں
उन पर अल्लाह की सकीनत नाजिल होती है। जिसको नसीब हो गई यकीनन वो खुश नसीब है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो भी कौम अल्लाह के घर में बैठकर कुरान की तिलावत करती है या कुरान की तालीम देती है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन पर सकीनत नाजिल होती है और अल्लाह की रहमत उन्हें ढांप लेती है और फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं और अल्लाह सुबहाना हो ताला अपने नजदीक जो मुकर्रब फरिश्ते हैं उनके यहां इन लोगों का जिक्र फरमाते हैं। सुबहान अल्लाह। मुअज्जज सामईन, याद रखें कुरान की कितनी बड़ी फजीलत है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान से घर आबाद होते हैं। आपने कहा, ला तजअलू बुयूतकुम मकाबिरा इन शैतान यनफिरु मिनल बैत अल्लज़ी युक़रौ फीहि सूरतुल बाक़िया सूरतुल बकरा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, वो घर जिसमें सूरतुल बकरा की तिलावत होती है शैतान उस घर से भाग जाता है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, लेकिन अफसोस के साथ कहना होगा, आज हमने कुरान के साथ जो रवैया अपना रखा है हम उसको घोलकर पी जरूर रहे हैं, तावीज बनाकर लटका जरूर रहे हैं, लेकिन कुरान जिस मकसद के लिए आया है उस मकसद पर अमल नहीं कर रहे हैं। मुअज्जज़ सामईन, दुनिया की खुराफात में मगरूर हुए हम लोग तिलावत से बहुत दूर हुए हैं। घर घर नजर आते हैं ताकों में कुरान, हम कैसे मुसलमान हैं, हम कैसे मुसलमान हैं, क्यों हम कुरान की तिलावत नहीं करते? इसलिए कि दुनिया ने दीन को भुला रखा है, मीठी नींद हमें सुला रखा है। इस दुनिया में खुशकिस्मत वही शख्स है जिसने कुरान को सीने से लगा रखा है। चुनांचे मुअज्जज़ सामईन, कुरान को अगर हमने सीने से लगाए रखा, कुरान की तिलावत की, कुरान के मुताबिक हमने अमल किया, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कल रोज कयामत के दिन कुरान हमारा शफी बनकर आएगा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इकराउल कुरान फइन्नहु याती यौमल कयामती शफीअन लिअस्हाबी। तुम कुरान पढ़ो, कल कयामत के दिन तुम्हारा सिफारिशी बनकर कुरान आएगा। और मुअज्जज़ सामईन, जन्नत के जो बुलंद दर्जात हैं उसका जामिन भी कुरान है। अल्लाह सुबहाना हो ताला साहिब कुरान से फरमाएंगे, तुम कुरान को पढ़ो उस तरह जिस तरह तुम दुनिया में तरतील करते थे, और एक एक आयत पढ़ते जाओ जन्नत के दर्जे जो है तुम चढ़ते जाओ। सुबहान अल्लाह। मुअज्जज़ सामईन, चुनांचे हमारी दुनिया व आखिरत की फलाह कामरानी सिर्फ और सिर्फ कुरान में है। अब मैं दूसरी तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करना चाहता हूँ, वो ये कि कुरान में तमाम उलूम मौजूद हैं, तो कुरान में तमाम उलूम मौजूद हैं। चुनांचे शायर ने जो बात कही है वो ये, जमीउल इल्म फिल कुरान लाकिन तकासर अनहु अफहामुर रिजाल। यानी कुरान में हर इल्म मौजूद है लेकिन इंसानी फहम उसकी रसाई से कासिर है। चुनांचे मुअज्जज़ सामईन, हमारे असलाफ ने इसको बाकायदा साबित किया है कि जितने भी फायदा मंद उलूम हैं सारे के सारे उलूम का मंबा और मजदर कुरान है, अल्हम्दुलिल्लाह। चुनांचे शाह वलीउल्लाह मुहद्दस देहलवी रहमहुल्लाह ने अपनी किताब अल फौजुल कबीर में कुरान के मजामिन को उन्होंने पांच किस्मों में उन्होंने जो है तकसीम किया है। उसमें से पहली जो किस्म है इल्म अहकाम। इल्म अहकाम का माना यह है, कुरान हमें हुक्म देता है कि हम तौहीद को तौहीद के शेदाई बनाएं, हमारे दिल में तौहीद को बसाएं और तौहीद के मुताबिक जिंदगी गुजारें। हमारी आखिरी सांस अगर उखड़े तो वो तौहीद पर उखड़े। तौहीद की तालीम देता है, नमाज की तालीम देता है, रोजे की तालीम देता है। और इसी तरीके से वालिदैन हैं, रिश्तेदार हैं, उन सारे लोगों के साथ भलाई का हुक्म जो है कुरान देता है। और नवाही भी हैं। नवाही ये है कि शिर्क से तुम्हें बचना चाहिए, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, और वालिदैन की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए, और रिश्तेदारियों को तोड़ना नहीं चाहिए, जुल्म नहीं करना चाहिए। यानी इसको कहते हैं इल्म अहकाम। दूसरी जो किस्म है वो है इल्म मुखासमात। यानी हम जो हरीफ हैं, यानी अहले किताब हम उसको कह सकते हैं या मुशरिक कह सकते हैं, उनसे हम किस तरह जिदाल कर सकते हैं। चुनांचे वक्त के जो चार मशहूर मजाहिब हैं उनका जिक्र कुरान में कुरान करता है, और साथ में
इल्हाद का भी जिक्र कुरान करता है, ऐसे दलाइल हमें देता है जिससे हम सामने वाले की जुबान को बंद ही नहीं बल्कि उसके दिल को जीत सकते हैं। ऐसे दलाइल कुरान हमें अल्हम्दुलिल्लाह अता फरमाता है। तीसरी जो किस्म है वो है इल्म तज़कीर भी आला इल्लाह, अल्लाह सुबहानहु ताला के नेमतों की तज़कीर कुरान में मौजूद है। चुनांचे अल्लाह सुबहानहु ताला कुरान में फरमाते हैं, अलम नजअल लहु ऐनैन व लिसानन व शफतैन व हदैनाहु नजदैन। चुनांचे हमें जो भी नियामतें हासिल हैं, वमा बिकुम मिन नियमा फमिन अल्लाह, जो भी नियामतें हासिल हैं वो अल्लाह सुबहानहु ताला की ओर से हैं। जब इन सारी नियामतों का अता करने वाला अल्लाह सुबहानहु ताला है, दौलत अल्लाह की अता की हुई है, औलाद अल्लाह की अता की हुई है, सेहत अल्लाह की अता की हुई है, जवानी अल्लाह की अता की हुई है, जिंदगी अल्लाह की अता की हुई है, जब हर चीज अल्लाह की अता की हुई है तो हमें इबादत भी किसकी बजा लाना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ उस मुनईम हकीकी की इबादत हमें बजा लाना चाहिए। इसी की तरफ कुरान हमें तवज्जो दिलाता है। और चौथी जो किस्म उन्होंने बताया वो है तज़कीर भी अय्यामिल्लाह, यानी तारीख को कुरान दोहराता है, गुज़िस्ता अक़वाम की तारीख को हमारे आंखों के सामने रखता है और बताता है कि कोई कौम अगर उरूज को पहुंची है तो उसके असबाब क्या हैं, और कोई कौम अगर जवाल का शिकार हुई है तो उसके भी असबाब क्या हैं। चुनांचे अल्लाह सुबहानहु तआला कुरान में फरमाते हैं, लकद कान फी कससहिम इबरतुल लिउलिल अबसार, अकलमंदों के लिए इनके किस्सों में जो है जबरदस्त सबक है। चुनांचे मुअज्जज़ सामईन कुरान हमें दावत देता है कि किस्से को किस्से के हद तक ना रखा जाए बल्कि किस्से से सबक हासिल किया जाए और उससे जो हमारे अंदर खामियां हैं उन खामियों को दूर करके खूबियों से जो है उसको भरा जाए। और पांचवी जो किस्म उन्होंने फरमाया है वो है इल्म तज़कीर बिल मौत वमा बादल मौत। कुरान मौत की तलकीन करता है, मौत की याद दिहानी करता है कि मौत जरूर आकर रहेगी। तुम वो मौत जिससे तुम भागते हो, तुम जहां कहीं भी चले जाओ, कितने ही मजबूत किले में अपने आप को तुम बंद क्यों ना कर लो, लेकिन मौत है वो जरूर तुम्हें आ दबोचेगी। कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। मौत के बाद जिंदगी है, बरज़खी जिंदगी है, कब्र की जिंदगी है, कब्र के सवाल और जवाब हैं, महशर है, महशर में हिसाब है, मीजान है, पुलसिरात है, और इस तरीके से जन्नत, जन्नत की नेमतें, दोजख, दोजख के अजाब, सारी चीजों को खोल खोल कर कुरान हमारे सामने पेश करता है। मुअज़्ज़ज़ सामईन याद रखें कि हाथों से अपने दामन कुरान छोड़ा हम जिस तरफ भी गए परेशान हो गए। आज इतनी अजीम किताब होने के बावजूद क्यों हम परेशान हैं, क्यों हमारे मसाइल हल नहीं होते, उसकी वजह यही है कि हमने कुरान को पीछे डाल दिया है। जितना अकीदतमंदी हम अपनी बातों तकरीरों से जो है कुरान के ताल्लुक से हम बताते हैं उतनी अकीदतमंदी हमारे दिल में नहीं है और उतनी अकीदतमंदी हमारे अमल में नजर नहीं आती है। चुनांचे अल्लामा इकबाल ने कहा ही खूब कहा, वो मुअज्जज़ से जमाने में मुसलमान होकर और हम खार हुए तारीख़े कुरान होकर। मुअज्जज़ सामईन हमें बिल्कुल तसल्ली के साथ आप सोचें, ठंडे दिल के साथ आप सोचें, तारीख़े कुरान हमें नहीं बनना है, हमें हामिले कुरान बनना है और हमें आमिले कुरान बनना है। और कुरान की जो अजीम दावत है इस दावत को पूरी दुनिया तक पहुंचाने का अज़्म भी हमें करना है। और रमज़ान का महीना आपको मालूम है कुरान का महीना है और आखिरी जो अशरा है, आखिरी अशरे को जो फजीलत हासिल है वह कुरान की वजह से है। लैलतुल कद्र को जो फजीलत हासिल है वह कुरान की वजह से है। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन कुरान के हुकूक को हमें जानना चाहिए, कुरान के पैगाम को हमें समझना चाहिए, कुरान की एक एक तालीम को खुद हम अपनाते हुए दूसरों तक इसका पैगाम हमें पहुंचाना चाहिए। चुनांचे सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के ताल्लुक से आता है कि वो 10 आयतें पढ़ते और जब तक उन 10 आयतों पर अमल नहीं हो जाता आगे नहीं बढ़ते थे। चुनांचे हमें भी उनका ऐशेवा अपनाना चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा कुरान पढ़ें और ज्यादा से ज्यादा जो है कुरान के मुताबिक हमारी जिंदगी को हम संवारने की कोशिश करें।
और लोगों को ये पैगाम दें जो मुसलमान नहीं है, जो ये समझते हैं कि कुरान मुसलमानों की किताब है, उन तक ये पैगाम हमें देना जरूरी है कि ये कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं उतरा है बल्कि सारी इंसानियत के लिए अल्लाह ने इस कुरान को उतारा है। चुनांचे अल्लाह सुभान व तआला कुरान में इरशाद फरमाया, या अय्युहन नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, ऐ लोगो तुम्हारे रब की तरफ से ये नसीहत तुम तक आ चुकी है। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, जहां हमें कुरान से खुद नसीहत हासिल करना है, खुद को जहां सवारना है, वहीं इसके पैगाम को पूरी दुनिया में फैलाने का अज़्म भी हमें रखना है। अल्लाह सुबहानहु ताला की ज़ात से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु ताला जो भी बातें कही गई हैं और सुनी गई हैं उन बातों पर अमल करने की सबसे पहले कहने वाले मुझको और सुनने वाले आपको हम सबको जो है तौफीक अता फरमाए। जो बात मैंने कही उसमें हक है तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से है, और अगर कुछ गलत बातिल है तो मेरे नफ्स और शैतान की तरफ से है, जिससे मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। जज़ाकुमुल्लाह खैरन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।